बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, ये वीडियो हमारी मस्जिद के पीने के पानी के बड़े कूलर की मरम्मत के अमल की है। ये कूलर काफ़ी अरसे से नमाजियों और मेहमानों के लिए ठंडा और साफ़ पानी फराहम कर रहा था, मगर कुछ दिन पहले इसमें ख़राबी आ गई। हमने इसे मिस्त्री के पास भेजा ताकि वो इसे दोबारा काबिल इस्तेमाल बना सके। इस वक्त आप देख रहे हैं कि मिस्त्री साहब गैस वेल्डिंग के ज़रिए कूलर के टैंक को ठीक कर रहे हैं ताकि इसमें से पानी का रिसाव बंद हो जाए और ये पहले की तरह ठंडा पानी फराहम कर सके। इंशाअल्लाह मुरम्मत मुकम्मल होने के बाद ये कूलर दोबारा मस्जिद में नस्ब कर दिया जाएगा और सब के लिए फ़ायदा मंद होगा। अल्लाह ताला इसे सदका जारिया बनाए और जिन हज़रात ने इस मुरम्मत में हिस्सा लिया, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन।